ये हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड है जो कि एक बेस है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जब मेटल के साथ यानी बेस जब मेटल के साथ मिलती है तो वो बनाते हैं साल्ट और वहां से रिलीज होता है हाइड्रोजन गैस जो हम चेक कर सकते हैं बाय बर्निंग, जहां से एक पर्टिकुलर साउंड आती है जिसे हम कहते हैं पॉप साउंड। तो यहाँ पे बेस जो है वो है सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसको हम मिक्स करेंगे वाटर। ठीक है, ये हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड वाटर के साथ मिक्स किया। अब ये जो बेस है इसमें हम डालेंगे मेटल जो कि हमारे पास जो है एल्युमिनियम फॉयल है। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, एल्युमिनियम रिएक्ट करेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, जो कि वहां निकलेगा साल्ट और हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस को हमने कलेक्ट किया इस टेस्ट ट्यूब में जिसको हम चेक करेंगे बाय बर्निंग। तो यहाँ से एक पर्टिकुलर साउंड आएगी जिसको हम पॉप साउंड। सो पॉप साउंड देखिए।